इस पक्षी को देखकर ऐसा लगता है जैसे इसके बहुत सारे पैर हैं, लेकिन ये एक्स्ट्रा पैर इसके बच्चों के हैं जो पंखों के नीचे छिपे हुए हैं। इस पक्षी का नाम जकाना है। ये अपने बड़े पतले पैर के मदद से पानी के पौधों और कमल के पत्तों पर आसानी से चल सकता है और यही पैर इसे शिकारियों से बचाने में मदद करते हैं। फीमेल जकाना एक नहीं बल्कि कई मेल के साथ रिश्ता बनाती है, यानी अंडे देने के बाद नया साथी ढूंढ लेती है और उन अंडों को सेने से लेकर बच्चों को पालने की पूरी जिम्मेदारी मेल जकाना निभाता है। और जब खतरा सामने आता है तो मेल जकाना अपने बच्चों को पंखों के नीचे छिपा लेता है। इसी घटना को देखकर लगता है जैसे इसके बहुत सारे पैर हैं।